આજે આપણે ધોરણ સાત હિન્દી વિષયની સ્વાદ્યાયપોથીના પાઠ એક ચિત્ર કે સંગ સંગનો અભ્યાસ કરીશું પ્રશ્ન એક અ ચિત્રકા અવલોકન કર કે પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ તો અહીંયા આપણને એક ચિત્ર આપેલું છે એનું અવલોકન કરીને પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે પ્રશ્ન એક ચિત્ર મેં કોણસી ક્રિયાએ હો રહી હૈ જવાબ ચિત્ર મેં હવાભરને કી गुब्बारे उड़ाने की सोने की बैठने की बेचने की चलाने की आदि क्रियाएं हो रही है बे हिंदी में लिखिए फुग्गो गुब्बारा साइकल, साइकिल साइकिल थाम्भलो भाजी वाली कुंजड़िन पोपट तोता कुत्रो, कुत्ता प्रश्न त्र गुब्बारे हवा में क्या क्यों उड़ रहे हैं जवाब गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि उनमें गैस भरी हुई है प्रश्न चार चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर क्यों लेट गया है जवाब चित्र में कुत्ता मुंह लटका कर बैठ गया है क्योंकि वह आराम कर रहा है प्रश्न पाँच कुंजड़ी यानी कि सब्जी बेचने वाली कहां कहां जा सकती है जवाब कुंजड़ी यानी सब्जी बेचने वाली अपनी सब्जियां बेचने के लिए घर घर और गली गली जा सकती है प्रश्न एक चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए तो अहियाँ पर अपन ने एक चित्र आपेलू है यहनु अवलोकन कर प्रश्नों जवाब आपना एक किराया लगाने वाले साधनों के नाम के आगे बॉक्स में सही का निशान कीजिए तो इसमें आएगा रेलगाड़ी हवाई जहाज़ रिक्शा बे टायर क्यों फटा जवाब टायर पुराना होगा और हवा अधिक भर जाने से फट गया होगा त्रॉँ टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा जवाब टायर फटने से रिक्शा और कारों पर प्रभाव नहीं पड़ा प्रश्न चार सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीज़ों के नाम लिखिए जवाब सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीज़ों के नाम फल गुब्बारे खिलौने पाँच ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम लिखिए जवाब ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों के नाम साइकिल बैलगाड़ी घोड़ागाड़ी आदि प्रश्न बे अ प्रश्न क्रमांक एक अ में दिए गए चित्र का आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो अहियाँ आपने प्रश्न एक मे चित्र आप चित्र नर्णन करने की दुकान वाला साइकिल की टायर में पंप से हवा भर रहा है एक गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचने जा रहा है गुब्बारे हवा में उड़ रहे हैं। एक कुंजड़िन सब्जी बेचने वाली टोकरी में सब्जियाँ लेकर उन्हें बेचने जा रही है एक कुत्ता रास्ते में लेटा हुआ है दुकान के डंडे पर तोता बैठा है सड़क पर एक व्यक्ति बाइक पर बैठकर जा रहा है बाइक के पीछे एक रिक्शा जा रही है रिक्शे के पीछे दो कारें हैं। सड़क पर एक मोची अपने सामान के साथ बैठा है और शायद किसी की राह देख रहा है प्रश्न बे ब પ્રશ્ન ક્રમાંક એક બીએ ગયે ચિત્ર કા આઠ દસ વાક્યો મેં વર્ણન કીજે તો અહીંયા આપણે પ્રશ્ન એક જે ચિત્ર આપેલું છે એનું વર્ણન કરવાનું છે કુંજડિન કે સિર પર સે ટોકરી ગિર ગઈ ઓર સબ્જીયા જમીન પર બિખર ગઈ ડંડે પર બેઠા તોતા ઉડને લગા બંધે હુ ગુબારે છૂટકર કર વહા ઉડને લગે મોચી કા સામાન ઇધર ઉધર બિખર ગયા लेटा हुआ कुत्ता उठकर भागने लगा रिक्शा मोटरसाइकिल से टकरा गई है प्रश्न त्र चित्र का अवलोकन करके आठ दस वाक्यों में वर्णन कीजिए तो अहियाँ पर आप चित्र न आधार एनु वर्णन करवा है इस चित्र में कई सारे लोग दिखाई दे रहे हैं चित्र में एक बच्चे को खेलते हुए चोट लग गई है जिसको मलम पट्टी करते हुए दिखाई दे रहे हैं चित्र में एक बच्ची अपनी स्कूटी के साथ खड़ी है बच्चे को चोट लगने पर एम्बुलेंस आई हुई है एम्बुलेंस के पास एक आदमी खड़ा है दूर से एक महिला खिड़की से झांक रही है एक लड़का और एक लड़की बच्चे के पास बैठे हैं। प्रश्न चार निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए તો અહીંયા આપણને એક ફકરો આપેલો છે એ ફકરો વાંચવાનો છે અને એના આધારે પ્રશ્નોના જવાબ લખવાના છે પ્રશ્ન ચાર અ પરિક્ષિત કે આધાર પર નિમ્ન લિખિત પ્રશ્નો કે સહી ઉત્તર કે આગે બોક્સ મે નિશાન કીજીએ એક વિદ્યાર્થી જીવન સે સંબંધિત હૈ હસને હસાને કા સમય હૈ બે પરિવાર વાળે સ્નેહી વર્ષા સે અબોધ મન કો ગુદગુદાતે હૈ वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ नहीं होता है ना समझ घृणा शब्द का विलोम शब्द ढूंढिए विलोम एट विरोधी शब्द तो घृणा शब्द ना विरोधी शब्द थे स्नेह चार विद्यार्थी जीवन में क्या नहीं करना चाहिए मारपीट का बदला लेना पाँच मित्र शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है अनुराग प्रश्न चार ब परिच्छेद के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए हवे पकड़ना आधारित प्रश्नों जवाब लिखवाना छे एक विद्यार्थी जीवन में हमें क्या करना चाहिए जवाब विद्यार्थी जीवन में हमें हंसते रहना चाहिए और खेल खेल में पढ़ाई का अभ्यास करना चाहिए ब परिच्छेद में प्रयुक्त योजक युक्त शब्द ढूंढकर लिखिए उदाहरण माता पिता हंसने हंसाने छोड़ छाड़ लड़ने झगड़ने खेल खेल में खाने पीने। में प्रयुक्त विशेषण शब्द ढूंढ कर लिखिए अबोध नए मस्ताना सारी समस्त सारा मीठा चार परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए विद्यार्थी जीवन प्रश्न पांच अ सही शब्द के सामने बॉक्स में सही का और गलत शब्द के सामने गलत का निशान कीजिए तो सही शब्द है साइकिल रिक्शा सड़क गुब्बारा पेड़ खंभा तोता झोंपड़ा और गलत शब्द है कुत्ता कुंजडिन मोची लाकड़ी प्रश्न पाँच ब विधान शुद्ध रूप से लिखिए तो ये वक्य में सामान्य भूल है तो ये भूल सुधारी वक्य फरती लखवा तो नंबर एक आप कहाँ से आ रहे हैं बे आप मेरी और आ जाइए तरण लड़के खेल रहे हैं चार पूंजड़ीन सब्जियां बेचती है पाँच रिक्शा में दो आदमी बैठे है જો તમને મારો આ વિડીયો ગમ્યો હોય તો એને લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલતા નહીં તો આવા નવા વિડીયો મેળવતા રહો અને જોતા રહો થેન્ક યુ